Hi guys, welcome back to my channel. My name is Priya Dogra and I'm back again with another video. आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही ट्रेंडियस्ट टॉपिक आप कह सकते हैं कॉल्ड रिकमेंडेशन इंजन। सो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी रिकमेंडेशन इंजन क्या होता है। रिकमेंडेशन इंजन अगर आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की बात कर लें, चाहे वो अमेज़ॉन हो, मिंत्रा हो या आप कोई यूट्यूब की ही बात कर लेते हैं। अगर आप कोई भी वीडियो वॉच करते हैं, मान लीजिए अगर वीडियो आपने हेल्थ से रिलेटेड वॉच की है, सो उसी के कॉन्ट्रास्ट में आपको जो है वो रिकमेंडेशंस आती रहेंगी यूट्यूब की तरफ से कि अगर आपने कोई जिम रिलेटेड वीडियो वॉच की है जहाँ पे एक्सरसाइजेज हैं, ट्रेनिंग्स हैं, सो उसी से रिलेटेड आपको जो है वो फर्दर वीडियो यूट्यूब की तरफ से सजेस्ट होती रहेंगी। सो उसी को क्या कहा जाता है, रिकमेंडेशन कहा जाता है। अगर मैं अमेज़ॉन की बात करूँ, सो अमेज़ॉन से मान लीजिए मैंने कोई फ़ोन बाय किया है, सो उसी के कॉन्ट्रास्ट में मुझे उसी फ़ोन के कवर्स दिखाई देंगे, उसका ग्लास कार्ड दिखाई देगा। सो इसी तरह से आपको जो रिकमेंडेशंस मिलती है सर्च इंजन प्लेटफॉर्म की तरफ से, उसको हम क्या कहते हैं, रिकमेंडेशन इंजन। अब उसको कैसे बनाया जाता है, इसी टॉपिक पे आपको जो है एक फ्री कोर्स मैं प्रोवाइड करने वाली हूँ आइट्रॉनिक्स सोल्यूशन की तरफ से। और इस कोर्स को अगर आप कंप्लीट करते हैं तो आपको यहाँ पे फ्री सर्टिफिकेशन भी ऑफ़र की जाएगी। बात करते हैं हमारे आज के इस कोर्स के बारे में। सो सारी डिटेल मैं आपको यही बोलूँगी, आपको आज इस वीडियो में मिलने वाली है। बहुत अच्छा टॉपिक है। आपको ये सिखाया जाएगा कि कौन सी पर्टिकुलर एल्गोरिदम को यूज़ करके आप इसी तरह का एक रिकमेंडेशन इंजन खुद बिल्ड कर सकते हैं। सो पूरी डिटेल के लिए मैं आपको बोलूँगी कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। काफ़ी क्वालिटी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है आपको, चाहे आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं, स्टूडेंट्स हैं, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं, स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, सबके लिए ये परफेक्ट वीडियो रहेगी अगर आप कुछ नया स्किल्स यहाँ से सीखना चाहते हैं तो। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। Starting the video, I would like to request all my viewers, if you are new to my channel, then please go and subscribe to it and don't forget to hit the bell icon so that you never miss an update. Also, I'm active on my Telegram channel and my WhatsApp group, so if you want to ask me anything related to free courses, certification or anything related to your career, then you can join me there. So जैसा कि आप लोग देखते हैं, हम Itronix Solution के ऑफिशियल साइट पे पहुंच चुके हैं, जहां पे आपको लेटेस्ट कोर्सेज या क्विजेस की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। ना सिर्फ कोर्सेज और क्विजेस, आपको यहाँ पे फ्री प्रोजेक्ट्स भी मिल जाते हैं, चाहे वो डेटा साइंस से रिलेटेड हो, जितने भी ट्रेंडिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं, मशीन लर्निंग है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, उससे रिलेटेड आपको कोर्सेज, क्विजेज और साथ ही में आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट्स भी मिल जाएंगे। आपको केस स्टडीज़ भी यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है, डेटा भी आपके पास यहाँ पे अवेलेबल रहता है। सो उसी डेटा पे आप यहाँ पे काम भी कर सकते हैं और आपको पूरी गाइडलाइंस भी दी होती है। यहाँ पे वीडियोज़ आप वॉच कर सकते हैं, कंटेंट आपको इन द फॉर्म ऑफ वीडियोज़ यहाँ पे दिया जाता है। और वीडियोज़ के साथ साथ आप कोई भी टॉपिक यहाँ चूज़ करते हैं, सो उससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी नोटबुक या जुपिटर फाइल्स अगर रिक्वायर्ड होती है, सो वो भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जाती हैं। बात करते हैं हमारे आज के टॉपिक के बारे में, विच इज़ कॉल्ड रिकमेंडेशन सिस्टम। सो यहाँ पे ये फर्स्ट ही टॉपिक आप देख सकते हैं दिया गया है। यहाँ पे क्लिक करते ही आप पहुँच जाएंगे इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे लिखा गया है कि रिकमेंडेशन इंजन क्या होता है। सबसे पहले बात करते हैं करिकुलम की। सो इसमें बताया जाएगा आपको कि रिकमेंडेशन इंजन अगर आप पाइथन में बिल्ड करना चाहते हैं, सो वो कैसे कर सकते हैं। साथ ही में आपको कैपस्टोन प्रोजेक्ट्स भी दिए जा रहे हैं। अगर आप ग्रोसरी स्टोर के केस स्टडी पे काम करना चाहते हैं कि अगर आप कोई ब्रेड बाय कर रहे हैं, सो कितनी % चांसेस हैं कि आप ब्रेड के साथ एग बाय करेंगे या ब्रेड के साथ बटर बाय करेंगे। सो इसी तरह की कुछ जो केस स्टडी है उस पर आपको काम करवाया जाएगा। दूसरी केस स्टडी यहाँ पे आ जाती है मार्केट बास्केट एनालिसिस, ऑप्टिमाइजेशन कैसे करेंगे आप यूजिंग पाइथन। सो वो भी आपको यहाँ पे बताया जाएगा। टॉपिक पे अगर आपको डेटा सेट भी चाहिए और आप भी इस टॉपिक पे काम करना चाहते हैं, सो यहाँ पे जो है डेटा सेट और नोटबुक फाइल ऑलरेडी अवेलेबल है। पेमेंट्स की बात करें तो सिर्फ आपको यहाँ पे पाइथन की ज़रूरत पड़ेगी और आपको कोई चीज़ यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है। डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं, यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी गई है। जैसे कि अमेज़ॉन की तरफ से मैंने आपको स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो में बताया कि अगर कोई सेल फ़ोन आप बाय करते हैं, सो अमेज़ॉन आपको जो है वो सजेस्ट करता है कि आप स्क्रीन प्रोटेक्टिव ग्लास ले लीजिए या केस कवर ले लीजिए आप उसके साथ। सो वो रिकमेंडेशन इंजन होता है और बेसिकली अमेज़ॉन को कैसे पता है कि आपने सेल फ़ोन लिया है, तो उसके
कॉन्ट्रास्ट में आपको क्या चीज़ रिकमेंड करनी है। तो उसके बैकएंड का प्रोसेस जो है वो आपको यहाँ पे सिखाया जा रहा है। यूट्यूब का एग्जांपल ले लीजिए, नेटफ्लिक्स का एग्जांपल ले सकते हैं आप। अगर यूट्यूब में कोई आप सॉन्ग सुनते हैं, यूट्यूब क्या करती है, आपको रिकमेंड करती है उसी पर्टिकुलर जॉनरे से रिलेटेड आपको डिफरेंट सॉन्ग्स यहाँ पे रिकमेंड किए जाते हैं। अगर गूगल पे आप कोई भी चीज़ सर्च करते हैं, सो उसी से रिलेटेड आपको जो है वो सर्चेस सारे सर्च इंजन पे या सारे आप कह सकते हैं सोशल मीडिया नेटवर्क्स में उसी से रिलेटेड आपको जो है वो सर्चेस दिखती रहती हैं। तो उसके पीछे क्या एल्गोरिदम चल रही है, क्या सिस्टम वर्क कर रहा है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सिखाई जाएंगी। बात करते हैं कैसे इनरोल करना है। सो ऑलरेडी मैं यहाँ पे इनरोल कर चुकी हूँ। आपके पास यहाँ पे इनरोल नाउ का ऑप्शन आएगा। इनरोल करते ही सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि अगर आपके पास अकाउंट है तो आप यहाँ पे डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं ईमेल आईडी पासवर्ड के साथ, जैसे कि मेरे पास है। अगर नहीं है तो आपके पास यहाँ पे साइन अप का ऑप्शन भी दिया गया है। आप जाके सबसे पहले अकाउंट क्रिएट कीजिए। आपका अकाउंट यहाँ से क्रिएट हो जाएगा। देन आफ्टर आप फिर से यहाँ पे क्लिक करके क्या कर सकते हैं, अपने होम सेक्शन में जा सकते हैं। आपको क्लिक करना है स्टार्ट लेसन पे। सो स्टार्ट लेसन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास जो है वो 3 सेक्शंस आ चुके हैं। सेक्शन 1 में जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको सिखाया जाएगा पाइथन की हेल्प से आप कैसे रिकमेंडेशन इंजन जो है वो बिल्ड कर सकते हैं। देन सेक्शन 2 में आप देख सकते हैं आपके पास जो है वो 2 केस स्टडीज़ पे यहाँ पे काम करवाया जा रहा है। पाइथन की हेल्प से आप रिकमेंडेशन सिस्टम यूज़ कर सकते हैं फॉर ग्रॉसरी स्टोर और मार्केट बास्केट एनालिसिस के लिए। थर्ड आपके पास यहाँ पे डेटा सेट और जुपिटर फाइल जो है वो अवेलेबल है। ये कंप्लीट करने के बाद अच्छी बात तो ये है कि आपको यहाँ पे सर्टिफिकेशन भी ऑफर की जा रही है। सो साथ ही में आप देख सकते हैं सर्टिफिकेट का ऑप्शन है। एक बार जब आप ये पूरा ट्यूटोरियल या आप कह सकते हैं कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं, सो आप यहाँ से इसका सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकते हैं। गेट सर्टिफिकेट पे क्लिक कीजिए और आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास कुछ इस तरह का सर्टिफिकेट आ जाएगा ऑन रिकमेंडेशन इंजन इन पाइथन। सो ये बहुत ही अच्छा कोर्स है। मैं आपको यही बोलूँगी, डोंट गो फॉर सर्टिफिकेशन डायरेक्टली। आप यहाँ पे जो है इन वीडियोस को वॉच कीजिए। एक ही वीडियो आपके पास यहाँ पे दी गई है, बाकी आपके पास जो है वो एनालिसिस दी गई है। कोई हेल्पफुल आपके लिए रहेगा अगर आप इस फील्ड से बिलोंग करते हैं, डेटा एनालिस्ट हैं आप, या इसमें अपना जो करियर है वो आगे बिल्ड करना चाहते हैं। तो मैं आपको यही बोलूँगी इस कोर्स को आप ज़रूर कंप्लीट कीजिए। काफ़ी इसमें बेसिक टॉपिक्स जो हैं और एडवांस टॉपिक्स भी इसके अंदर जो है इंक्लूड किए गए हैं। सो मैं आपको ये बोलूँगी पहले कोर्स कंप्लीट कीजिए, फिर आप सर्टिफिकेशन लीजिए। सो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपके लिए ये यूज़फुल रही हो वीडियो। अगर आपको पसंद आई है सो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ, ताकि उनको भी इस अपॉर्चुनिटी के बारे में पता चल सके। सो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। दैट्स इट फॉर टुडे। थैंक यू सो मच। हैव अ गुड डे।